अब मैं सिर्फ गुजारिश कर सकता हूं, क्योंकि अगर मैं डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी जी का परिचय देने लगा आपको तो बड़ा लंबा वक्त हो जाएगा, और वक्त हमारे पास इतना है कि 15 मिनट पहले आप भी पहुंच जाएं और 15 मिनट पहले हम भी पहुंच जाएं, जहां पर सारे मामले ठीक हो जाएं। तो सर का ताल्लुक़ ये है कि वो कवि हैं, वो थिएटर पर्सनालिटी हैं, वो थिएटर करते हैं, लेखक हैं, कहानीकार हैं, और बड़ी बात कि आर्ट और कल्चर को पैट्रनाइज करते हैं। एक बड़े इदारे के हवाले से इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर फॉर द आर्ट्स के मेंबर सेक्रेटरी हैं, मॉन्यूमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन हैं। कविता और पढ़ दूंगा भाई। हाँ सर। अरे मैं तो कह रहा था सर। अशोक जी इजाज़त है? तो दोस्तों, इतने मंजे हुए शायरों के बाद और अशोक चक्रधर जी के पहले मेरे जैसे इंसान को यहाँ खड़ा करना मतलब कमर्शियल ब्रेक की तरह आप मुझे झेल लीजिए थोड़ी देर। और सामने आलोक जी हैं, नवनीत भाई हैं, रहमान साहब हैं, तो मेरे हाथ पांव वैसे ही फूल रहे हैं। अभी शाद साहब ने एक कलाम पढ़ा जिसमें हार का जिक्र हुआ, तो एक कविता है हार पे, आप लोग इसे पसंद करेंगे तो। जिक्र होगा जब भी इस खेल का, जिक्र होगा जब भी इस खेल का, मेरी चुनौतियों का इतिहास लिखा जाएगा। होंगे विजेता के पास तमगे बहुत से, मेरी हार का तमगा अलग नजर आएगा। जिक्र होगा जब भी इस खेल का, मेरी चुनौतियों का इतिहास लिखा जाएगा। होंगे विजेता के पास तमगे बहुत से, मेरी हार का तमगा अलग नजर आएगा। खेलते हैं सभी जीत हार के लिए, खेलते हैं सभी जीत हार के लिए, मेरा शानदार खेल सदा याद आएगा। और समाप्त फरमाए, मैं लड़ा ऐसे की, मैं लड़ा ऐसे की, हिल गया सारा जहां, जीतने वाले को मेरी हार का गम खाएगा। जिक्र होगा जब भी इस खेल का, मेरी चुनौतियों का इतिहास नजर आएगा। मैं नहीं गमगीन, आखिरी है इस गजल का, मैं नहीं गमगीन आज अपनी हार पर, मैं नहीं गमगीन आज अपनी हार पर, मेरी जांबाजी का परचम सदा लहराएगा। जिक्र होगा जब भी इस खेल का, मेरी चुनौतियों का इतिहास नजर आएगा। और जब हार की बात होती है तो जीत की बात भी होना ही चाहिए, क्योंकि हर एक इंसान जीतने के लिए खेलता है। तो इसलिए और हम सब में एक जीतने की इच्छा अंदर से बलवती होती रहती है, लेकिन जीत की कीमत, खासकर अब नवनीत जी बैठे हैं और हम बहुत सारे पवन भाई यहाँ बैठे हैं जो खासकर हर बार जीत के लिए खेलते हैं, तो जीतने की कीमत क्या है। जीतने की आदत में इतना खो गया हूं मैं, जीतने की आदत में इतना खो गया हूं मैं, कि दुनिया जीत लेता हूं पर खुद से हार जाता हूं। जीतने की आदत में इतना खो गया हूं मैं, कि दुनिया जीत लेता हूं पर खुद से हार जाता हूं। निकलते हैं विजय जुलूस बहुत शोर शराबे से, निकलते हैं विजय जुलूस बहुत शोर शराबे से, जीत के कोलाहल में खुद को तन्हा पाता हूँ। जीतने की आदत में इतना खो गया हूँ मैं, कि दुनिया जीत लेता हूँ पर खुद से हार जाता हूँ। जीत मिलती है मगर, अशोक जी, जीत मिलती है मगर मंजिल का पता नहीं, जीत मिलती है मगर मंजिल का पता नहीं, मझधार में फंस जाता हूँ, किनारा न ढूंढ पाता हूँ। जीतने की आदत में इतना खो गया हूँ मैं, कि दुनिया जीत लेता हूँ पर खुद से हार जाता हूँ। खुशियों के समंदर में, खुशियों के समंदर में एक कतरा दुख का भी है, खुशियों के समंदर में एक कतरा दुख का भी है। उसी हार के बारे में सोच उदास हो जाता हूँ। जीतने की आदत में इतना खो गया हूँ मैं, कि दुनिया जीत लेता हूँ पर खुद से हार जाता हूँ। और आखिरी है, और सब लोग इसको ज़रा गौर से सुन लें। शिखर की ओर बढ़ा तो हूँ, शिखर की ओर बढ़ा तो हूँ, मगर अभी पहुँचा नहीं हूँ। शिखर की ओर बढ़ा तो हूँ, मगर अभी पहुँचा नहीं हूँ। ऊंचाई पर फिसलन बहुत है, उसी से डर जाता हूँ। जीतने की आदत में इतना खो गया हूँ मैं, कि दुनिया जीत लेता हूँ पर खुद से हार जाता हूँ। और चूंकि रंजीत भाई नहीं है इसलिए वो रोकेंगे नहीं,
फ़ायदा उठा लेता हूँ। और ये अभी ताज़ा ताज़ा दिवाली गई है, तो एक कविता मैंने दिवाली के ऊपर लिखी है। अब बहुत सारे युवा बच्चे यहाँ नहीं हैं, जो जिस उम्र के हैं उनके लिए ये कविता है। बहुत अलग से भाव से लिखी है, कुछ पुरानी चीज़ें आपको शायद याद आ जाएं। नरक चतुर्दशी पर जब नरक में जाने का भय नहीं सताया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। नरक चतुर्दशी पर जब नरक में जाने का भय नहीं सताया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। पपड़ी बनते समय कच्ची लोई का गोला नहीं खाया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। भोग लगाने से पहले थाल से लड्डू नहीं उठाया, भोग लगाने से पहले थाल से लड्डू नहीं उठाया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। दिया बत्ती मोमबत्ती बेचते बच्चों को देख चाइल्ड लेबर का ख्याल आया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। पटाखों में जब प्रदूषण नजर आया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। पूजा के समय नए कपड़े पहनने का ध्यान नहीं आया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। अपने खाने पीने पर बच्चों को टोका टाकी करते पाया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। और थोड़ा सा भावुक है, घर का सामान खरीदते समय रामू काका का ख्याल नहीं आया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। रिश्तेदारों में, गौर फरमाएं, रिश्तेदारों में चचेरे मुमेरे फफेरे का फर्क नजर आया, रिश्तेदारों में चचेरे ममेरे फुफेरे का फर्क नजर आया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। ऐन दिवाली की मस्ती में, नवनीत जी, ऐन दिवाली की मस्ती में अगले हफ्ते का काम याद आया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। प्यार को जब नाटक में और झगड़े को जब असल में बदलता पाया, लगा कि अब बड़े हो गए हैं। प्यार को जब नाटक में और झगड़े को असल में बदलता पाया, तो लगा कि अब बड़े हो गए हैं। छीन कर त्योहार की मौज मस्ती, इस बड़प्पन ने हमें बहुत भरमाया। हे भगवान, हम क्यों बड़े हो गए हैं, हे भगवान, हम क्यों बड़े हो गए। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत शुक्रिया सर।